स्वागत है आपका द्वारका एग्रो फार्म के यूट्यूब चैनल पे। और जैसे कि पिछले हफ्ते हमने बात की थी हाइड्रोपोनिक्स के ऊपर। और जब हम हाइड्रोपोनिक्स के ऊपर बात कर रहे थे तो बहुत बार हमने ड्राई मैटर इस शब्द का प्रयोग किया। और उसके बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा कि हमें ड्राई मैटर के बारे में और जानकारी चाहिए। और ड्राई मैटर हमें पूरी तरीके से समझना है कि बकरी पालन करते वक्त या कोई भी पशुपालन करते वक्त ड्राई मैटर का जो महत्व है वो क्या है। और इसीलिए ये आज का जो पूरा एपिसोड है दोस्तों, ये हम सिर्फ ड्राई मैटर के ऊपर बात करने वाले हैं। और आज हम आपको बताएंगे कि ड्राई मैटर का मतलब क्या है और ड्राई मैटर के हिसाब से हमें खाना बकरियों को कैसे खिलाना चाहिए। दोस्तों, ड्राई मैटर ये जो शब्द है इसका प्रयोग हम काफ़ी बार करते हैं। और हमने देखा है कि आज भी बहुत सारे बकरी पालक जो है वो इस शब्द के ऊपर या ड्राई मैटर के ऊपर इतना ध्यान नहीं देते जितना देना चाहिए। तो दोस्तों, आज हम थोड़ा सा टाइम निकाल के ये ड्राई मैटर का क्या मैटर है बेसिकली ये हम समझने का कोशिश करेंगे। और आपको जितना लगता है उतना ये मुश्किल भी नहीं है, ये काफ़ी आसान है। और ये समझाने के लिए मैं कोई भी आपको कैलकुलेशन नहीं बताने वाला। या बहुत सारे लोगों को लगता है कैलकुलेशन करना पड़ेगा और इसी वजह से लोग ये जो ड्राई मैटर है ये सब्जेक्ट से दूर रहने का रहते हैं। तो दोस्तों, हम बकरियों को जो भी चारा खिलाते हैं वो हर एक चारे में थोड़ा बहुत पानी का प्रमाण होता है। मतलब जैसे आप अगर हरी घास लेंगे तो उसमें भी पानी का प्रमाण होता है, वो थोड़ा ज़्यादा होता है। जैसे तूर का भूसा रहता है या हरभरे का जो भूसा रहता है उसमें भी पानी का प्रमाण होता है, लेकिन वो हरे चारे के मुकाबले बहुत ही कम होता है। वैसे ही हम बकरियों को जो खुराक देते हैं उसमें भी थोड़ा सा पानी का प्रमाण होता है, लेकिन वो हरे चारे के मुकाबले काफ़ी कम होता है। तो दोस्तों, ये जो चारा होता है बकरियों का, कोई भी चारा ले लो आप, उसमें जो भी पानी का प्रमाण होता है वो अगर हम पूरा पानी वो चारे से निकाल लें, इसका मतलब वो चारे में अगर मैं पानी का प्रमाण ज़ीरो कर दूं तो जो बचेगा उसी को हम इंग्लिश में बोलते हैं ड्राई मैटर। तो दोस्तों, ये जो ड्राई मैटर है इसका जो प्रमाण है वो हर एक चारे में अलग अलग परसेंटेज लेवल पे होता है। जैसे कि हमारा जो पिछले हफ्ते का एपिसोड था उसमें हमने बात की हाइड्रोपोनिक्स के ऊपर। और हमने कहा कि हाइड्रोपोनिक्स चारे के अंदर 90% पानी होता है। तो ऐसे चारे में सिर्फ 10 या 20% ही ड्राई मैटर बकरियों को मिलता है। इसके मुकाबले दोस्तों, अगर हम सूखा जो चारा होता है जैसे तूर का भूसा या जो साइलेज होता है उसमें हरे चारे के मुकाबले कम प्रमाण में पानी होता है। मतलब आप बोल सकते हो 10 से 15% ही उसके अंदर पानी होता है। और ऐसे चारे में दोस्तों लगभग 90% या 40 से 90% तक हम बोल सकते हैं इसमें ड्राई मैटर होता है। तो दोस्तों, चारे से ये जो पानी जब हम निकाल देंगे तो जो बचा हुआ जो पोर्शन है उसके ऊपर ही आप देखोगे कि बकरी की जो पूरी बॉडी है उसको जो भी पोषक तत्व चाहिए वो ऐसे ड्राई मैटर से ही उसको मिलता है और उसके हिसाब से ही उसका काम चलता है। तो दोस्तों, हर एक बकरी को अपने वजन के 5 या आप बोल सकते हैं 60% अगर ड्राई मैटर उसके खाने में मिला, जो भी हम खाना उसको खिला रहे हैं, तो उसके लिए अच्छा है। और ये ड्राई मैटर का जो प्रमाण है दोस्तों, ये उसके परिस्थिति के हिसाब से बदलता रहता है। अगर वो बकरी जैसे पेट से है तो उसको जो ड्राई मैटर है वो बदलेगा। अगर वो बकरी बच्चों को दूध पिला रही है तो उसको थोड़े से ज़्यादा ड्राई मैटर की ज़रूरत होगी। तो ऐसे हर एक परिस्थिति के हिसाब से ये ड्राई मैटर का जो परसेंटेज है वो बदलता रहता है। जो आपके पास मेंटेनेंस वाली बकरी है, मतलब जो बच्चों को दूध नहीं पिला रही है, जो गाभिन नहीं है, ऐसी बकरी को अगर आप उसके वजन के 3 या 4%
इतना भी ड्राई मैटर खिलाएंगे या उसके खाने से उसको मिलेगा तो वो पर्याप्त होता है। तो दोस्तों इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण है कि आपके फार्म के ऊपर जो भी बकरियां हैं उनका एक वजन आपको पता होना चाहिए कि इस बकरी का वजन कितना है। तो दोस्तों उदाहरण के लिए अभी मैं जैसे कहूँगा कि एक बकरी है, उस बकरी का जो वजन है वो 10 किलो उसका पूरा वजन है। तो उस बकरी को अगर हम उसके वजन के 3% अगर मैं ड्राई मैटर देना चाहूँगा या उसके बॉडी को 3% ड्राई मैटर मिलना चाहिए, तो लगभग 300 ग्राम ड्राई मैटर उस बकरी को आपको खिलाना है। तो दोस्तों ये जो 300 ग्राम ड्राई मैटर है, अगर उस बकरी को आपको खिलाना है तो वो 300 ग्राम ड्राई मैटर आपको अलग अलग चारे में खिलाना होगा। जैसे उस बकरी को आप कुछ हरा चारा खिलाना है, उससे वो 300 ग्राम का कुछ ड्राई मैटर उसको मिलेगा। उसके अलावा जो बचा हुआ ड्राई मैटर है वो उसको जो सूखा चारा है जैसे तूर का भूसा है उससे मिलेगा। और आखिरी में जो बचा हुआ ड्राई मैटर की उसको ज़रूरत है वो हमें उसको सप्लीमेंट से देना है। तो जब हम खुराक की बात करते हैं उससे उसको वो ड्राई मैटर मिलना चाहिए। तो जो 300 ग्राम ड्राई मैटर है दोस्तों उसको हमें 3 हिस्सों में बांट के देना है। पहला हिस्सा है हरा चारा, दूसरा हिस्सा है सूखा चारा मतलब तूर का भूसा या साइलेज, तीसरा हिस्सा है उसका सप्लीमेंट जिसमें आप दाना दे सकते हैं बकरियों को। दोस्तों बहुत सारे लोग बोलेंगे कि क्या ज़रूरत है ड्राई मैटर समझने की। बिना समझे, बिना ड्राई मैटर समझे क्या हम बकरी पालन नहीं कर सकते? तो दोस्तों जवाब है वो है हाँ। ड्राई मैटर बिना समझे या ड्राई मैटर की तरफ बिना ध्यान दिए भी आप बकरी पालन कर सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा फायदेमंद नहीं रहेगा क्योंकि आप बकरी को उसको उसके शरीर को जितनी ज़रूरत है उससे कई ज़्यादा खाना खिला रहे हैं और हो सकता है उस खाने पे आप खर्चा भी कर रहे हैं जितनी खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। तो ड्राई मैटर से हमें पता चलता है कि बकरी के वजन के हिसाब से उसको कितनी ज़रूरत है खाने की और हम उतना ही खाना उसको खिला सकते हैं अगर हम ड्राई मैटर की तरफ ध्यान दें तो। दोस्तों आपने देखा होगा कि बकरी पालन के अंदर सबसे ज़्यादा जो खर्चा है वो बकरियों के खाने के ऊपर होता है, बकरियों का जो चारा है उसके ऊपर होता है। और अगर हमें और कम से कम खर्चा करके बकरियों को उसको जितना चाहिए उतना अगर हम ड्राई मैटर उसको दे सकेंगे तो ही बकरी पालन में आप फायदे की तरफ जा सकते हैं। अगर आपने ड्राई मैटर की तरफ ध्यान नहीं दिया और बकरियों को ज़्यादा खाना खिलाया तो उससे बकरियों को नुकसान ही होने वाला है, उससे वो ज़्यादा बीमार पड़ सकती है। और अगर ड्राई मैटर के हिसाब से आपने उस बकरी को कम खाना खिलाया तो उस शरीर को जो भी पौष्टिक घटक मिलने चाहिए वो नहीं मिलेंगे और उसकी वजह से वो कभी भी वेट गेन नहीं करेगी और इसका परिणाम उसके जो होने वाले बच्चे हैं या जो नेक्स्ट जनरेशन है आपके गोट फार्म के ऊपर उसके ऊपर भी हो सकता है। तो दोस्तों जब भी हम ड्राई मैटर की बात करते हैं तो हमेशा जो चारे के अंदर जो पानी है वो निकालने के पीछे या पानी को छोड़ के जो भी बचता है ये चक्कर क्या है। तो काफ़ी लोग कहेंगे कि पानी हमें चारे से निकाल के क्यों कैलकुलेशन करना है, पानी के साथ क्यों नहीं? क्योंकि दोस्तों हर एक चारे के अंदर या जो भी हम खाना बकरी को खिलाते हैं चारे के अलावा भी उसमें जो पानी का प्रमाण होता है वो हमेशा कम ज़्यादा होता है। और उस पानी का प्रमाण कम ज़्यादा होने की वजह से हम उस चारे के अंदर जो भी पौष्टिक तत्व है उसको हम गिन नहीं सकते। और ये जो पानी का प्रमाण है चारे के अंदर ये भी हर परिस्थिति के हिसाब से बदलता रहता है। तो जैसे अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है तो ज़्यादा गर्मी होने की वजह से चारे के अंदर जो पानी है वो कम होता है। कई बार हमने सुना है कि
जो चारा है वो काट के खेत में 2 या 3 घंटे उसको खेती में ही रहने देते हैं। उससे ये होता है कि उसके अंदर जो ज़्यादा पानी की मात्रा होती है, वो 2-3 घंटे में सूख जाता है। तो अगर गर्मी का मौसम है तो उस चारे के अंदर कम मात्रा में पानी रहेगा। वैसे ही अगर बारिश का मौसम है तो उस चारे के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी होता है। तो दोस्तों 1 एकड़ अगर मैंने मेथी घास लगाया है और अगर मुझे आपको बताना है कि उस 1 एकड़ मेथी घास जो मैंने लगाया है उसके अंदर कितना टक्का प्रोटीन है, तो उसके लिए मुझे एक बेसलाइन लगेगी और वही बेसलाइन आपको जो ड्राई मैटर आपको देगा।